एक घने जंगल में एक विशाल भालू अपनी ताकत और गरिमा के साथ शेर का सामना करता है। भालू का बदन काले और भूरे फर से ढका हुआ है और उसकी आंखों में एक चिंगारी है जो उसकी साहस को दर्शाती है। शेर अपने राजसी लेकिन खतरनाक रूप में जंगल का राजा होने का एहसास करते हुए भालू की ओर बढ़ता है। दोनों जानवरों के बीच का तनाव बढ़ता है, जैसे कि जंगल की सांस ठहर गई हो। भालू अपने पैरों को मजबूत करके खड़ा होता है, प्रतिकूलता का सामना करने के लिए तैयार।